काफ़ी लोग जो हैं दोस्त मेरे से जो पूछते हैं कि आप कैमरा कौन सा यूज़ करते हो मोटो व्लॉगिंग के लिए, तो उनको मैं बताता चलूँ कि मैं जो है इंस्टा का S Pro 2 यूज़ करता हूँ। अच्छा, अभी देखें मगरिब होने को है, मतलब सूरज जो है बिल्कुल ढल चुका है ना, मगरिब होने को है और रात का मंज़र जो है आप आने वाला है ना इस तरह, और अंधेरा होने लगा है। तो अभी आप इस पे जो फुटेज देख रहे हैं ना, ये जो है इसकी लाइव फुटेज है जो रिकॉर्ड हो रही है। अभी यही सेम सीन अगर मैं आप कह लो GoPro का Black 13 जो है वो, या DJI का जो है 5, ठीक है, या 6 एडवेंचर जो आते हैं, वो उसकी जो है मुझे जो है डिफरेंस मिला है उसकी जो फुटेज है ना उसमें, तो तभी मैंने इसको जो है प्रेफर किया है ओवर दोज टू। सो इस वजह से मैं इस पर सेटिस्फाई हूँ और मज़ा आता है मुझे जो है रिकॉर्ड करने में। तो ये है भाई हमारा इंस्टा S Pro 2 का छोटा सा रिव्यू।